कितना तकलीफ होता है इसमें चलने में। मत कीजिए सर, प्लीज सर, बहुत दर्द। आप जैसे लोग जब जिला संभालिएगा ना, सच में जिला बदलेगा। सर आज कितने बच्चे हैं यहाँ? आज के डेट में 50,000 बच्चे अलग अलग सेंटर पे एग्जाम दे रहे हैं, जिसमें 18,000 की कैपेसिटी ये है। क्या बनना है आपको? मुझे एसडीएम बनना है। आयोग को भी कहना चाहेंगे कि इस लड़के को जरा देखिए, इस विद्यार्थी को, कि इस लाठी के इस कंधे पे अपना पूरा वजन लोड डाल के चलना, लग रहा है जैसे ये उखड़ जाएगा यहाँ पे। लेकिन अगर इस बच्चे को नॉर्मलाइजेशन के नाम पर अगर बर्बाद करेगा कोई, तो ये बर्दाश्त नहीं होगा। यहाँ नॉर्मलाइजेशन के नाम पर उसको सोचे कि जीवन भर ये बैसाखी पर ही रहेगा, कभी एसडीएम डीएम की कुर्सी पे न बैठे, तो ऐसा होने नहीं दिया जाएगा। एकदम बकवास कानून है। 1500 ऐसे बच्चे जाएं जिनके घर में 3 टाइम खाने को भी नहीं है, घर टपक रहा है।